नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू ओनली आई टारगेट। इस वीडियो में हम हिंद महासागर सम्मेलन एमसीक्यू के थ्रू देखेंगे और इससे अलग जो हमारी बराबर में इंडियन ज्योग्राफी की सीरीज चल रही है उसका लेक्चर 2 जो हमने डिस्कस किया था उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं उनको भी हम देखेंगे। जिसने वो वीडियो नहीं देखी है इंडियन ज्योग्राफी की, वो मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। पहले उसको देख लीजिए, फिर आंसर दीजिएगा क्वेश्चन का, ठीक है। तो सबसे पहले हिंद महासागर सम्मेलन में पहला क्वेश्चन है, हाल ही में वियतनाम की राजधानी हनोई में अगस्त 2018 में हिंद महासागर सम्मेलन के चौथे संस्करण का आयोजन किया गया। इसमें आपको सही विकल्प का चुनाव करना है। दूसरा, इसमें कथन दिया हुआ है, इस साल के सम्मेलन का जो विषय था वो क्षेत्रीय वास्तुकला का निर्माण, ये इसका सम्मेलन का विषय था। तो आपने दोनों में से सही बताना है, क्या दोनों ठीक है कि एक ठीक है, कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। 4 ऑप्शंस नीचे दिए हुए हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपने आंसर लगाया होगा। तो मैं पहला जो स्टेटमेंट है ये गलत है, क्योंकि राजधानी हनोई में 27 अगस्त 2018 को हिंद महासागर सम्मेलन का चौथा नहीं तीसरा संस्करण हुआ है। तो चौथा नहीं, ये तीसरा है। इससे पहले 2 और हो चुके हैं, 2016 में और 2017 में, इसीलिए ये तीसरा संस्करण था। ये आपको ध्यान रखना है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दूसरा, इसका विषय क्षेत्रीय वास्तुकला का निर्माण, ये ठीक है, यानी पहला गलत हो गया और दूसरा ठीक, बी आंसर हो गया। दूसरे क्वेश्चन पे हम चलते हैं। हिंद महासागर सम्मेलन के बारे में ही आपको ये जितने कथन दिए हुए हैं ये आपको ध्यानपूर्वक पढ़ने हैं, उसके बाद सही कथन का चुनाव करना है नीचे। तो पहला कथन जो दिया हुआ है वो ये दिया हुआ है कि जब वर्ष 2016 में पहला इसका सम्मेलन हुआ और वर्ष 2017 में इसका दूसरा सम्मेलन हुआ, वो क्रमशः यानी 2016 में सिंगापुर में हुआ और 2017 में नेपाल में हुआ। क्या ये स्टेटमेंट ठीक है कि गलत है? दूसरा स्टेटमेंट है कि हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन जो किया जाता है वो इंडिया फाउंडेशन द्वारा सिंगापुर, बांग्लादेश और श्रीलंका के भागीदारों के साथ मिलकर किया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट ये है। तीसरा स्टेटमेंट है कि इंडिया फाउंडेशन दिल्ली में स्थित एक स्वतंत्र थिंक टैंक है जो भारतीय राजनीति और विदेश मामलों के मुद्दों, चुनौतियों और अवसरों पर केंद्रित है। तो ये स्टेटमेंट भी बताना है कि इंडिया फाउंडेशन जो है कि स्वतंत्र थिंक टैंक है कि या किसी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। तो तीनों ऑप्शन से, तीन ऑप्शन का फिर आपको नीचे सही कथन का चुनाव करना है। तो आपने सही कथन का चुनाव कर लिया होगा। अब मैं आंसर बताने जा रहा हूँ। पहला जो क्वेश्चन है ये गलत है, पहला जो स्टेटमेंट है ये गलत है। देखिए, सम्मेलन तो 2016 और 17 में हुआ और 2016 का जो सम्मेलन हुआ वो सिंगापुर में हुआ, ये तो ठीक है। लेकिन जो दूसरा सम्मेलन हुआ है वो नेपाल में नहीं हुआ था, वो दूसरा सम्मेलन हुआ था श्रीलंका में। दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, इंडिया फाउंडेशन द्वारा किया जाता है सिंगापुर, बांग्लादेश और श्रीलंका के भागीदारों के साथ मिलकर। तीसरा ऑप्शन भी ठीक है, यानी सेकंड और थर्ड ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? बी। अब हम चलते हैं तीसरे ऑप्शन पे। देखिए, हिंद महासागर सम्मेलन से रिलेटेड, क्योंकि ये नया सम्मेलन है, आपको पता है कि इसको 3 साल ही हुए हैं, इसीलिए इसमें ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते हैं और जितना महत्वपूर्ण चीज़ थी हमने सब डिस्कस कर लिए। अब हम डिस्कस करते हैं अपने इंडियन ज्योग्राफी का, जो हमने लेक्चर 2 डिस्कस किया था उससे रिलेटेड क्वेश्चन। उससे रिलेटेड क्वेश्चन में सबसे पहले क्वेश्चन है कि इसमें सबसे पहले तो आपको ध्यान से पढ़ना है कि गलत कथन का चुनाव करना है। यूपीएससी हो, पीसीएस हो, उनमें जैसे 100 क्वेश्चन आते हैं तो 100 क्वेश्चन में से 90 क्वेश्चन तो आपको सही कथन का चुनाव ही करना होता है, लेकिन 5-10 क्वेश्चन में ऐसा होता है कि आपको गलत कथन का चुनाव करना है। तो आपको ध्यानपूर्वक पढ़ने हैं। आप हो सकता है कि आपको वो आता हो और आते हुए भी आपको वो गलत हो जाए, और ऐसा ही होता है मैक्सिमम, इसीलिए ध्यान से आपको पढ़ना है। 3 स्टेटमेंट इसमें भी दिए हुए हैं। पहले स्टेटमेंट में पढ़ता हूँ कि भारत का जो सबसे दक्षिणी बिंदु है, देखिए भारत का सबसे मुख्य भूमि का दक्षिणी बिंदु क्या है? कन्याकुमारी। लेकिन यहाँ पे अंडमान और निकोबार को भी मिलाया जा रहा है, इसीलिए भारत का जो सबसे दक्षिणी बिंदु है वो इंदिरा पॉइंट है। ये तो ठीक है, लेकिन वो लिटिल निकोबार पर है कि कौन से निकोबार पर है अंडमान पे, वो आपको बताना है। तो ये स्टेटमेंट सही है कि गलत है, वो आपको चुनाव करना है। दूसरा, अंडमान एवं निकोबार की सबसे ऊंची चोटी नॉर्थ अंडमान में है। तीसरा ऑप्शन से, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में सबसे बड़ा द्वीप मध्य अंडमान है, जिसको इंग्लिश में मिडिल अंडमान भी बोला जाता है। तो आपको इसमें से गलत कथन का चुनाव करना है। तो आपने गलत कथन का चुनाव कर लिया होगा, इन चारों में से ऑप्शन आपने अपना लगा लिया होगा। देखिए, जो पहला ऑप्शन है इंदिरा पॉइंट लिटिल निकोबार पर है, ये गलत है। इंदिरा पॉइंट ग्रेट निकोबार पर है। आंसर के लिए आपको वो वीडियो देखनी पड़ेगी, मैं नीचे भी डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा आपको,
वो वीडियो देखने के बाद आंसर लगाए तो इजीली लग जाएंगे। जो आपको यहाँ पे मिलेगा उससे ज़्यादा उस वीडियो में मिलेगा, इसीलिए उस वीडियो को आप पहले देखें, उसके बाद क्वेश्चन लगाए। तो पहला गलत हो गया। दूसरा, अंडमान एवं निकोबार की सबसे ऊंची चोटी नॉर्थ अंडमान में है, ये ठीक है। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में सबसे बड़ा द्वीप मध्य अंडमान है, ये भी ठीक है। तो हमें गलत कथन का चुनाव करना है, तो गलत कथन में पहला यानी ए आंसर हो गया। अब हम चलते हैं फोर्थ वाले क्वेश्चन पे। फोर्थ वाला क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, पूछा जा चुका है यूपीएससी में। निम्नलिखित में से किन के बीच में 10 डिग्री का चैनल है? तो 4 ऑप्शंस आपके सामने दिए हुए हैं। नॉर्थ अंडमान व कार निकोबार के बीच, मध्य अंडमान व ग्रेट निकोबार के बीच, लिटिल अंडमान व कार निकोबार के बीच, लिटिल अंडमान व लिटिल निकोबार के बीच। तो इसमें से आपको सही आंसर का चुनाव करना है। आपने कर लिया होगा तो मैं बता देता हूँ। इसका सही आंसर ए तो नहीं है, बी भी नहीं है, इसका सही आंसर है सी। लिटिल अंडमान व कार निकोबार के बीच 10 डिग्री का चैनल पाया जाता है। ठीक है, अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम। ये भी काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। आपको बताना है कि अंडमान और निकोबार की राजधानी निम्नलिखित में से कौन से द्वीप पर है। 4 द्वीप इसमें दिए हुए हैं। ये तो सभी को पता होगा कि अंडमान निकोबार 2 द्वीपों में फैला हुआ है, ऊपर वाला अंडमान है, नीचे वाला निकोबार है। तो ये भी पता होगा कि अंडमान की जो राजधानी है वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह की जो राजधानी है वो अंडमान द्वीप पर है, लेकिन ये काफ़ी कम को पता होगा कि कौन से द्वीप पर है, ये आपको बताना है। 4 ऑप्शन दिए हुए हैं, नॉर्थ अंडमान, मध्य अंडमान, लिटिल अंडमान और साउथ अंडमान। तो इसका आंसर लिटिल अंडमान तो बिल्कुल नहीं है, इसका आंसर है साउथ अंडमान। और यदि इनको उत्तर से दक्षिण लगाने के लिए आए तो सबसे पहले नॉर्थ अंडमान आएगा, फिर मध्य अंडमान आएगा, फिर साउथ अंडमान आएगा और अंतिम में सबसे नीचे आता है लिटिल अंडमान। लिटिल अंडमान के नीचे फिर क्या चल जाएगा, कार निकोबार से चल जाएगा निकोबार। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 6 पे चलते हैं। ये भी काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। ग्रेट चैनल पीसीएस में पूछा जा चुका है। ये ग्रेट चैनल निम्नलिखित में से किन के बीच में है? 4 ऑप्शन इसमें दिया हुआ है, नॉर्थ अंडमान व कार निकोबार के बीच, मध्य अंडमान व ग्रेट निकोबार के बीच, लिटिल अंडमान व कार निकोबार के बीच, ग्रेट निकोबार व सुमात्रा के बीच। सुमात्रा क्या है? सुमात्रा इंडोनेशिया का द्वीप है। तो इन चारों में से किसके बीच है बताइए, और फिर कोको चैनल भी बताइए किसके बीच है। तो इसका सही आंसर है डी। ठीक है, और कोको चैनल है म्यांमार का एक आइलैंड है कोको, और भारत के नॉर्थ अंडमान के बीच। तो ये भी आपका हो गया, कोको चैनल भी लिख लीजिएगा। वैसे तो आपको डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है वीडियो का वो देख लीजिए तो सारे क्लियर हो जाएंगे आप। अब आपको बताना है कि जो पुदुचेरी है, पुदुचेरी 4 जिलों में बटी हुई है। मैं 4 जिले कौन कौन से राज्य में स्थित है? माहे बताइए कौन से राज्य में स्थित है इन चारों में से? तमिलनाडु में नहीं, तमिलनाडु में नहीं है। केरल, हाँ केरल में ठीक है, केरल में अवस्थित है माहे। ठीक है, और पांडुचेरी तमिलनाडु में है। यनम आंध्र प्रदेश में है। कराईकल भी तमिलनाडु में है। ठीक है, यानी पांडुचेरी और कराईकल 2 तमिलनाडु में है, यनम किस में है? आंध्र प्रदेश में, और माहे केरल में है। अब हम अंतिम क्वेश्चन पे अपने चलते हैं। आपको इन झीलों को उत्तर से दक्षिण में लगाना है। तीनों की तीनों झीलें भारतीय झीलें, इनको आपको उत्तर से दक्षिण लगाना है। 3 झीलें का नाम क्या है? पुलिकट झील, चिल्का झील, कोल्लेरू झील। आपने लगा लिया होगा और इन चारों में से आंसर भी दिया होगा आपने। उत्तर से दक्षिण लगाना है। ठीक है, तो सबसे उत्तर में आता है चिल्का लेक। चिल्का लेक कहाँ पर है? उड़ीसा में है, कम्प्लीटली उड़ीसा के अंतर्गत आती है। दूसरी है कोल्लेरू लेक। कोल्लेरू लेक कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश के अंतर्गत आती है। ठीक है, और सबसे नीचे दक्षिण में है पुलिकट लेक, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तट पर। यहाँ पे देख लीजिए आप इस क्वेश्चन को, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है चिल्का लेक और लेक कोल्लेरू थोड़ी अंदर को है आंध्र प्रदेश में, और ये दोनों की यहाँ पर है। लेक पुलिकट आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर है। ठीक है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वो वीडियो जाके देखिए। और आपको कोई भी सजेशन देना चाहते हैं एमसीक्यू वाली वीडियो में या किसी भी अन्य वीडियो में, तो आप सजेशन दे सकते हैं, कमेंट में बता सकते हैं कि किस प्रकार की वीडियो बनाई जाए। जैसे हम ये वीडियो बना रहे हैं, इसमें आपका स्टैटिक पोर्शन भी कवर हो रहा है और डायनामिक पोर्शन भी कवर हो रहा है। यदि आप चाहेंगे कि इसमें इकोनॉमी के, पॉलिटी के, हिस्ट्री के क्वेश्चन भी ऐड किए जाए तो कमेंट करके आप बता सकते हैं, उनको भी ऐड कर लिया जाएगा। मैं इसमें ज्योग्राफी को प्रीफर इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ज्योग्राफी की हमारी सीरीज़ बराबर में चल रही है। अभी हमने हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी की सीरीज़ नहीं पढ़ी है, इसलिए मैं ज्योग्राफी को प्रीफर कर रहा हूँ। यदि आप चाहेंगे
कि पॉलिटी के और इकोनॉमी के क्वेश्चन ऐड किए जाए तो मैं भी ऐड कर दिए जाएंगे, आप कमेंट करके बता सकते हो। ठीक है, थैंक यू वेरी मच।